तो आप सभी देखने वालों को नमस्कार। आइए आज फिर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम लोग जब सिलाई मशीन चलाते हैं तो हम लोग सिर्फ सिलाई मशीन चलाने पे ध्यान देते हैं। कभी भी उसकी साफ सफाई और उसके देख रेख पे ध्यान नहीं देते हैं। जिससे क्या होता है कि मशीन बहुत जल्दी खराब हो जाता है, उसके जो पार्ट पुर्जे हैं वो जल्दी से जल्दी कट जाते हैं। तो समय समय पे अगर हम मशीन को पूरा खोल करके उसकी साफ सफाई करके उसकी ऑयलिंग कर देंगे तो आपका मशीन लंबे समय तक सही रहेगा और लंबे समय तक आप उस मशीन को इस्तेमाल कर पाएंगे, बिना उसमें पैसा लगाए, बिना उसकी ओवरहालिंग कराए, बिना उसको मिस्त्री के पास ले जाए। तो चलिए आज मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम मशीन को, अगर आपका मशीन आवाज़ कर रही है और यहाँ पे ये प्लेट खोल करके इसको कैसे साफ किया जाता है, इसके अंदर जो कचरा होता है उसको कैसे साफ किया जाता है, खोलना कैसे है, बांधना कैसे है, सफाई करना है, सारा चीज़ मैं बताऊंगा। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे होंगे तो फॉलो कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। आइए अब इस जो यहाँ पर का जो प्लेट है इसको खोलते हैं और दिखाते हैं कि इसको कैसे खोलना है। तो अब आपने देखा है जैसे मैंने इसकी इस प्लेट को खोल के निकाला है, यहाँ ऊपर का ये नट खोला है, नीचे का नट खोला है। पूरा नट नहीं खोलना है, हल्का सा खोल लीजिएगा तो इसमें जो ये इसका होल दिया हुआ है इससे ये निकल जाता है। ठीक है। निकलने के बाद अब इसमें आपने देखा हो कितना कचरा था, तो कचरे को मैंने सारा इस कपड़े से साफ कर दिया है। आपको इसमें बहुत ज्यादा जोर नहीं लगाना है। ठीक है। ऐसे पकड़िएगा और ऐसे ऐसे इसमें लगा दीजिएगा तो जो अंदर अंदर का होगा वो सब निकल जाएगा। और आप देखिए, बहुत ज्यादा जो जरूरी चीज मैं बताना चाहता था वो ये है कि बहुत सारे लोग अगर जैसे तेल डालते हैं तो वो घपर घप मतलब पूरा एकदम इसी में उड़ेल देते हैं तेल को। उस तरीके से नहीं करना है। जहां जहां देखिए आपका जो मूवमेंट कर रहा होगा, जो भी पार्ट पूजा जहां मूवमेंट होगा, सिर्फ उस जगह पे दो दो बूंद तेल डालना है। बहुत ज्यादा तेल नहीं डालना है इस जगह पे, क्योंकि यहाँ पे जब आप तेल डाल देंगे तो इसके रास्ते यहाँ से नीचे तेल आता है और सारा तेल कपड़े पे लगता है। कपड़ा आपका खराब हो जाएगा और आपको उसका डांड देना पड़ सकता है। इसी वजह से देखिए, जहां जहां मूवमेंट होता है मैं वहां वहां सिर्फ तेल डालूंगा, 1 से 2 बूंद बस, उससे ज्यादा नहीं। जो पार्ट पुर्जा मूवमेंट में है बस आप उसी जगह पे तेल डालना है। और सलाई, इसको देखिए सलाई बोलते हैं, इसको सलाई बोलते हैं। सलाई में तो 1 बूंद से ज्यादा कभी तेल नहीं डालना चाहिए। 1 बूंद में ही वो पूरा आपका वो स्मूथ हो जाएगा और जो आवाज है वो आवाज भी बंद हो जाएगा। हल्का हल्का जैसे तेल डालते रहिए और मशीन को हल्का हल्का चलाते रहिए। चलिए, यहाँ का हो गया है। अब हम इसको खोलेंगे। देखिए, वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। स्किप करेंगे तो आपको हो सकता है कोई छोटी सी जानकारी छूट जाए। इसको देखिए आराम से यहाँ से ऐसे खोल लेंगे। जैसे आपको खोलना आना चाहिए उसी तरीके से इसको फिट भी करना आना चाहिए। नहीं तो पता पता चले खोल दें और बांध ही ना पाए, उसके बाद आपको ले दौड़ना पड़े मिस्त्री के पास। इसलिए मैं कह रहा हूँ वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा। अब ये देखिए, ये साफ हो गया। अब यहाँ पे देखिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कितना सारा जो कपड़े का जो रेशा होता है धीरे धीरे यहाँ पे जम जाता है। तो मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ वहां पे कितना रेशा जमा हुआ है। उसको कैसे साफ करना है वो भी देख लीजिए। सब हर मशीन के साथ पेचकस मिलता है। पेचकस को आराम से इसको धीरे धीरे यहाँ से ऐसे निकाल दीजिए इसको। और एक चीज और ध्यान दीजिएगा, जो आपका ये जो दांती होता है, दांती के नीचे से नीचे ज्यादा जमा होता है, दांती नीचे से इसको आराम से जरूर निकाल दीजिएगा। तो
ये तो ऊपर ऊपर साफ कर देंगे और दांती के नीचे नहीं निकालेंगे तो वहीं नीचे धीरे धीरे जमता रहता है वो। और दांती के बीच में भी ऐसे पेचकस से इसको साफ कर दीजिए। अब देखिए साफ हो चुका है। अब हमको डालना है इसमें तेल। इसमें हम थोड़ा सा तेल आराम से थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसमें देखिए तेल एक एक चीज़ और आप ये समझ लीजिए, तेल इसमें डाल करके ठीक है, मशीन को आप उल्टा चला दीजिए। तो उल्टा चलाने से क्या होगा, अगर यहाँ पे कहीं धागा फंसा रहता है, मशीन में कहीं धागा फंसा रहता है, उल्टा चला देने से तेज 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 से उल्टा चला देने से सारा मशीन और कचरा आपका बाहर फेंक देता है। भाई इसमें पहले इसमें आप तेल डाल दीजिए बढ़िया से। उसके बाद मशीन को चला दीजिए उल्टा। अभी देखिएगा उल्टा चलाने पे कितना तेज आवाज करेगा। देखिए उल्टा चलाने का ये आवाज है। अभी जब मैं सीधा चलाऊंगा तो आवाज इसका एकदम हल्का हो जाएगा। पहले उल्टा चला के देख लीजिए। फिर से एक बार तेल डाल दीजिए, फिर उल्टा चलाइए। अब देखिए अब मैं सीधा चलाऊंगा इसको। अब आपको कहीं आवाज सुनाई दे रहा है इसका? जो आवाज उल्टा चलाने पे था, अब वो आवाज कहीं नहीं है, गायब हो गया आवाज। अब चलिए अब इसको जैसे मैंने खोला था वैसे इसको आपको बांध करके भी दिखाता हूँ। बांधना बहुत जरूरी होता है, उसके बारे में पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। ये तो अगर ये प्लेट दाएं बाएं हो जाएगा तो आपका सुई टूटेगा। अब देखिए आपको क्या करना है, इस प्लेट को ऐसे रख देना है ठीक है। और उसके बाद एक बार आराम से, इन्हें कि पता पता से सुई को एकदम से नीचे कर दिएगा तो टूट जाएगा अगर दाएं बाएं होगा तो। एक बार इसको नीचे करके देख लीजिए, जो जो प्लेट में जो होल होता है सुई का, उसमें सही से मतलब सीधी जगह पे जा रहा है नहीं, कहीं लड़ तो नहीं रहा है। और एक बार जब आप देख लेंगे तो उसके बाद चला के देख लीजिए। अब देखिए प्लेट ये सही जगह बैठ चुका है। अब हमको बस इसको कर देना है टाइट। नीचे का देखिए ये प्लेट हो चुका है। अब हम इस ढक्कन को जैसे निकाले थे वैसे इसको फिट कर देंगे। मशीन में अगर इस्तेमाल, जैसे ये मेरी मशीन है तो थोड़ा सा कम ही चलती है। तो जब बरसात होता है तो बरसात में नमी के कारण जो है कि जगह जगह पे ये इस तरह से जंग पकड़ लेता है। तो इसको समय समय पे आप इसको अगर साफ नहीं करेंगे तो मशीन आपकी हो जाएगी खराब। ये हो चुका है। मैंने आपको ये भी खोल के दिखा दिया, तेल कहाँ डालना है, कैसे साफ करना है, ये भी खोल के दिखा दिया और कि इसको बांधना दिखा दिया है। तो अब आपको भी मशीन अपनी मिस्त्री के पास ले जाने की जरूरत नहीं है। आप भी अपने घर पे अपने हाथ से मशीन को खोल सकते हैं। उसका धागा, उसका आवाज जो करता है, अगर मशीन जाम रहता है, ये सब करने से आपका मशीन सही हो जाएगा, आपका पैसा बच जाएगा। पैसा बचेगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसी और वीडियो के लिए सिलाई से संबंधित, मशीन से संबंधित चैनल पे बने रहिएगा। धन्यवाद।